डैमेज होते तो रूम पे अपना नथिंग है ना। यहाँ पे परमानेंटली कब पड़ जाता है? कंप्लीट जो रूफ इक्विपमेंट थे, सर्किट ब्रेकर और नाइट स्विच को सब अंदर ले आए। वी ऑल ब्रॉट इनसाइड। तो अगर पेटेंट टूटे तो उसके कारण जो बहुत सारे डैमेज होते थे रूफ पे अपना नथिंग है ना। वर्ल्ड क्लास टेक्नोलॉजी आई, एब्सोल्युटली लो कॉस्ट पे। ये दुनिया का बेस्ट लोको है भाई। और